हरियाणा के गुरुग्राम में सोशल मीडिया रील बनाने के लिए कुछ युवकों ने कारों का काफिला लाकर अप्पर द्वारका एक्सप्रेसवे को जाम कर दिया। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। यह घटना रविवार शाम सेक्टर 108 के शोभा सिटी के पास हुई, जहां करीब 15 कारों में सवार युवकों ने सड़क को करीब 10 मिनट तक बंद रखा। इस दौरान सायरन बजाने और सड़क के बीच कारें खड़ी कर रील बनाने से अन्य यात्री परेशान हुए। सभी गाड़ियों में सबसे आगे काले रंग की एक लग्जरी गाड़ी है, जिसके दाएं बाएं और पीछे कई गाड़ियों को खड़ी कर वीडियो बनाया जा रहा है। कारों में कुछ युवक खिड़कियों पर बैठे हैं तो कुछ सनरूफ से बाहर निकलकर खड़े हैं। हालांकि इस मामले में पुलिस का कहना है कि उन्हें इसे लेकर कोई शिकायत नहीं मिली है। यदि इस मामले में कोई शिकायत करता है तो गाड़ियों व उनमें सवार युवकों की पहचान कर कार्रवाई की जाएगी।